अस्सलामुअलैकुम, हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू अफला चैनल। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ चिकन सूप रेसिपी जो बहुत ही टेस्टी बना है। चलिए बनाना शुरू करते हैं। कढ़ाई या कुकर लेकर फ्लेम को ऑन कर लेंगे। इसमें 250 ग्राम्स बोनलेस चिकन डालेंगे और 2 ग्लास पानी डालेंगे। इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे। चिकन को अच्छे से यह गला लेंगे लिड बंद करके। चिकन गल चुका है। फ्लेम को ऑफ करके इसको 2 फोक्स के हेल्प से श्रेड करेंगे। आप चाहे तो हाथ से भी श्रेड कर लीजिए ठंडा होने के बाद में। गरम है इसलिए मैं फोक से यह कर रही हूँ। चिकन को श्रेड कर लिया है। एक बड़ा सा वेसल लेकर फ्लेम को ऑन कर लिया है। इसमें 2 टेबलस्पून ऑयल डालेंगे। एक बारीक कटी हुई प्याज, एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च और बारीक कटी हुई अदरक लहसुन, बारीक कटा हुआ कैरेट, एक बारीक कटा हुआ कैप्सिकम डालकर 2 मिनट्स के लिए पका लेंगे सब्जियों को। इसमें श्रेड किया हुआ चिकन डालकर मिक्स करेंगे। चार से 5 कूटी हुई काली मिर्च, आप चाहे तो काली मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं। 1 to 2 टेबलस्पून सोया सॉस डालकर मिक्स करेंगे। 4 to 5 ग्लास पानी डालकर अच्छे से पकने देंगे 10 मिनट्स के लिए। स्वाद अनुसार नमक। इसको अच्छे से बॉईल होने देंगे। कॉर्नफ्लोर को नॉर्मल वाटर में डालकर अच्छे से यह मिक्स करके रख ली थी। इसको वो डालते हुए मिक्स करेंगे। कॉर्नफ्लोर पाउडर इसलिए डालते हैं क्योंकि यह सूप में यह थिकनेस आए। इसको अच्छे से बॉईल होने देंगे 10 to 15 मिनट्स के लिए। फ्लेम को ऑफ करके एक बाउल में सर्व करेंगे। सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है, ख़ास तौर पर सर्दियों में। इसको गरम गरम ही सर्व करिए। आपको इस रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स के साथ और सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को और साथ में जो बेल आइकॉन है उसको भी प्रेस करिए ताकि जो भी वीडियोस अपलोड करूँगी इसका नोटिफिकेशंस आपको मिल सके। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़, बाय बाय, टेक केयर।